गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। और आज मेरे पास है सैमसंग गैलेक्सी J2 कोर। इसका बैटरी कनेक्टर ख़राब है। 7-8 महीना पहले भी ये फ़ोन मेरे पास आया था बनने के लिए। तो इसमें वाटर डैमेज फ़ोन था ये, तो ख़राब हो गया था ये बहुत ज़्यादा, तो ये नहीं बन रहा था। इसकी डिस्प्ले लाइन शॉर्ट थी पूरी, तो मैंने उस पर जंपर किया और जंपर करके मैंने बना के इसको कस्टमर को दे दिया था। अब ये फिर से मेरे पास आया है, तो मैं इसे पूरा तो नहीं खोल सकता हूँ क्योंकि आप जानते हो ये गर्म करके खोलना पड़ता है, बहुत रिस्क रहता है। तो ये जंपर भी टूट सकते हैं और डिस्प्ले भी हमारा टूट सकता है, तो इससे हमको प्रॉब्लम हो जाएगी। तो मैं इसको शॉर्टकट ट्रिक आपको बताता हूँ कि मैं इसे कैसे रिपेयर करके आपको दिखाता हूँ। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे ये पूरी तरह से टूट गया है, इसलिए ये फ़ोन ऑन नहीं हो रहा है। ये हमारे पास नोकिया का बैटरी कनेक्टर, और इसे हमको तोड़ना होगा और बिल्कुल इस तरह से तोड़ना है। देखिए यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, ये मैंने पहले से 3 को तोड़ के रख लिया है। तो ये बैटरी कनेक्टर के जो आगे वाले पॉइंट्स हैं ना, इसको आप तोड़ के हटा देंगे। ये पीछे वाले जो पॉइंट्स हैं, यानी ये वाले पॉइंट्स ना, ये हैं ये। तो इसको बराबर देख के आपको तोड़ना है। बैटरी कनेक्टर लगा दिया हूँ। अब इसे मैं चेक करता हूँ ऑन हो रहा है या। ऑन हो गया है और आप हमारे इस चैनल पे बने रहें। आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें।